बच्चों के हेल्थ मौत हुई है बच्चों के, और इस पूरे मामले में अब केंद्र भी फुल एक्शन मोड में है। और ऐसे में आपको बता दें, केंद्र हेल्थ सेक्रेटरी ने बैठक बुलाई है, राज्यों के सभी हेल्थ सेक्रेटरी संघ बैठक होने वाली है। तो मध्य प्रदेश और इसके अलावा राजस्थान में, केरल में बच्चों की मौत हुई है और उसके बाद प्रदेश में हड़कंप मचा हुआ है। एक तरफ तो स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से एडवाइजरी जारी कर दी गई है, लेकिन अब बड़ी बैठक भी होने वाली है। बैन लगा दिए गए कफ सिरप पर जो दी गई थी, डॉक्टर पर एफआईआर हुई है, कंपनी पर एफआईआर हुई है। तो केरल में भी मौतें हुई हैं और ऐसे में अब पूरी तरह से स्वास्थ्य मंत्रालय